एंकल ग्राइंडर है और इसको जो है हम रिपेयर करेंगे। तो देखिए हमने इसमें सप्लाई दिया है और चेक करेंगे समस्या क्या आ रहा है यहाँ पे। तो ये देख सकते हो यहाँ पे कैसे जो है हमारे मशीन जो है वाइब्रेशन हो रहा है ऊपर से जो है कुछ फटने का जैसा ऐसा लग रहा है कि अंदर कुछ जो है हमारे टूट चुका है और बहुत ही ज़ोर से सेक हो रहा है मशीन। तो यानी कि अंदर जो है कोई भी एक बेयरिंग जो है हमारे अंदर जो लगा रहता है, बेयरिंग जो है पूरी तरह से जो है ख़राब हो चुका है यहाँ पे। तो कैसे इस समस्या को पकड़ेंगे, कैसे आप देखेंगे कौन सा बेयरिंग ख़राब हुआ है। तो ये देखिए हमारे जो ऊपर ये जहाँ पे ब्लेड लगता है ये अलग से इस तरह से स्क्रू लगा होता है। तो इसको खोल लीजिए, ये हेड जो है हमारा बाहर निकल जाएगा। हमको देखना है हमारे हेड का जो बेयरिंग होता है ये ख़राब हुआ है या तो हमारे जो आर्मूचर का ऊपर भी एक छोटा बेयरिंग लगा होता है वो ख़राब हुआ है। दोनों में से कौन सा ख़राब है हमको चेक करना है। तो ये हेड को पहले आपको निकाल लेना है आराम से, चारों स्क्रू को खोल लेना है। खोलने के बाद ये हमारे जो हेड है बाहर चला आएगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चैनल में अगर पहली बार आए तो चैनल को प्लीज़ जो है सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने का साथ साथ जो है ऑल बटन को भी जो है प्रेस कर दीजिएगा। तो हेड को हमने देखिए हटा दिया है। अभी क्या करना है, हटाने के बाद देखिए ये हेड को छोड़ करके जो है बिना लगाए आपको जो है मशीन को एक बार चेक कर लेना है। और हेड का ये देखिए हेड मुझे सही लग रहा है, देखिए बिल्कुल सही चल रहा है, यहाँ पे कोई भी ख़राबी नहीं है। तो बिना हेड का एक बार आपको मशीन को जो है सप्लाई दे करके एक बार चेक कर लेना है। हो सकता है ये देखिए यहाँ पे जो गियर दिखाई दे रहा है जो हमारे आर्मूचर के ऊपर लगा होता है, इसका नीचे एक बेयरिंग होता है तो वो ख़राब है या तो हेड का बेयरिंग ख़राब है, चलाने के बाद ही पता चलेगा। तो ये देखिए बिना हेड का हम इसको चलाएंगे तो कैसे देख सकते हो कैसे आवाज़ निकल रहा है यहाँ पे और किस प्रकार से हमारे जो हेड है गियर है कैसे जो है शेक हो रहा है। तो यानी कि हमारे जो आर्मूचर है, आर्मूचर का जो ऊपर बेयरिंग लगा होता है वही बेयरिंग हमारा ख़राब है। तो इसको चेंज करना है हमको। तो इसको चेंज करने के लिए देखिए हमको आर्मूचर को बाहर निकालना पड़ेगा। तो आर्मूचर को बाहर निकालने के लिए आपको पहले क्या करना है, आपको डायरेक्ट ये सामने का जो स्क्रू है इसको नहीं खोलना है, पहले नीचे तरफ में आपको खोल लेना है। तो ध्यान से देखिएगा कैसे खोलना है, नहीं तो आप इधर उधर खोल करके जो है इसको बेकार में ही जो है और भी ज़्यादा ख़राब कर देंगे। तो ध्यान में रखना है आपको, खुद से भी जो है आइडिया लगाना है क्या क्या चीज़ आपको खोलना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे हमको जो है पहले जो हमारे कार्बन ब्रश लगा हुआ है, कार्बन ब्रश को पहले साइड कर देना है। तो इस तरह से हमारे जो कार्बन ब्रश है इसको साइड कर लेना है, दोनों तरफ का कार्बन ब्रश को आपको साइड कर लेना है। तो हमारे ब्रश का जो कनेक्शन है ये भी लूज है, इसको भी टाइट कर लेना है। तो ये दोनों तरफ का ब्रश जो है हमने जो है निकाल दिया है। अभी आप सामने तरफ से जो है खोल सकते हो इसको। तो ये देखिए यहाँ पे 4 स्क्रू लगा हुआ है साइड साइड में, इस चारों स्क्रू को पहले खोल लेना है, आराम से खोलना है। अगर नहीं खोल रहा है ज़बरदस्ती नहीं करना है। यहाँ पे ये जो स्क्रू लगा होता है ये अगर काफ़ी दिनों से आप मशीन लेने के बाद से अगर खोला नहीं है तो ये इतना आसानी से नहीं खुलता है। इस चीज़ का ध्यान में रखिएगा, ज़बरदस्ती मत कीजिएगा, नहीं तो स्क्रू का जो हमारे खांचा बना हुआ है ये बेकार में ख़राब हो जाएगा। तो ये चारों स्क्रू को हमने यहाँ पे निकाल दिया है। तो इस प्रकार से अगर चलाते रहेंगे तो क्या होगा, हमारे जो गियर लगा हुआ है, जो हेड का नीचे बड़ा गियर लगा हुआ है और ये जो आर्मूचर के ऊपर, तो इस तरह से खींचने पर देखिए ये चला आया। और देख सकते हो बेयरिंग जो है ये हमारे जो हमने अभी निकाला है इसका साथ ही निकलना चाहिए आर्मूचर को, नहीं लेकिन आर्मूचर जो है निकला नहीं है। और बेयरिंग का हालत आप देख सकते हो यहाँ पे। तो इससे देखिए ये जो गियर लगा हुआ है गियर भी थोड़ा सा जो है स्पॉट पड़ चुका है। और चलाते रहेंगे तो हम इसका जो गियर है गियर को भी चेंज करना पड़ेगा। और नीचे का जो बेयरिंग है ये तो बिल्कुल सही है। तो हमारे जो ऊपर का जो ये बेयरिंग है यही बेयरिंग हमारी ख़राब है। तो इसी को अगर चेंज कर देंगे तो हमारे जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा। तो इसको निकालना कैसा है, देखिए ये सामने जो छोटा गियर लगा हुआ है गियर को पहले हमको निकाल लेना है।
तो इस तरह से पकड़ के देखिए, ये नट जो लगा हुआ है, ये नट आराम से आपका खुल जाएगा। देखिए ये निकल चुका है। अभी ये सामने का जो गियर है, ये गियर भी आराम से जो है बाहर निकल जाएगा। देखिए गियर भी निकल चुका है। और गियर ख़राब है तो यहाँ पे गियर को भी आपको चेंज कर लेना है। तो अभी ये बियरिंग को निकालने का कोशिश करेंगे। तो देखिए बियरिंग जो है पूरी तरह से इसका जो बॉल वगैरह है पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, टूट चुका है। तो यहाँ पे देखिए अभी हमारे पास जो है फ़िलहाल बियरिंग नहीं है। तो आप ये बियरिंग को चेंज करते ही जो है आपका मशीन जो है बिल्कुल सही चलने लगेगा। और ये हेड का जो बियरिंग है ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे अगर हम इसका जो बियरिंग है इसका नंबर का बात करेंगे तो नंबर जो है 6 to 8 नंबर बियरिंग यहाँ पे लगने वाला है। तो ये 6 to 8 नंबर का बियरिंग ले आकर के आप अगर रिप्लेस कर देंगे तो आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पे बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा।